العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تدع مع الله إلها آخر اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود بنا کر مت پکارو لا الہ الا ہو اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کل شیء ہالک الا وجہ ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے خدا کی ذات کے لہ الحکم اللہ ہی کے اختیار ہے فیصلہ کرنے کا وإلیہ ترجعون اور اسی کی طرف تم سب لوٹائے جاؤ گے سورہ قصص کی آخری آیت ہے آیت نمبر 88 اور اس میں خلاصے کے طور پر عقیدہ توحید کو دہرایا گیا ہے اور شرک کی تردید کی گئی ہے۔ عقیدہ توحید سب سے بنیادی عقیدہ ہے کہ اللہ کو اس کی ذات اور صفات خاصہ میں یکتا جاننا اور ماننا اور صرف اللہ کی عبادت کرنا۔ ہر نبی کی پہلی دعوت اور آخری دعوت جو ہے یہی عقیدہ توحید رہی ہے۔ قرآن کریم میں جا بجا اسی عقیدے پر زور دیا گیا ہے اور اس کو مختلف انداز سے اور مختلف مثالوں کے ذریعے مختلف واقعات کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے اور اہل باطل کو بھی سب سے زیادہ جو چڑ تھی وہ عقیدہ توحید سے تھی۔ مشرکین مکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی ماننے پر تو رضامند ہو جاتے لیکن وہ عقیدہ توحید اپنانے پر کبھی بھی رضامند نہیں تھے اور شرک کی سینکڑوں شکلیں جو ہیں وہ شیاطین کے گمراہ کرنے پر انسانوں نے اپنائی ہوئی ہیں، حتیٰ کہ وہ لوگ بھی کہ جن کو عقیدہ توحید کا پرچار کرنا چاہیے تھا، اس کو پھیلانا چاہیے تھا اور عوام میں اس کی رہنمائی کرنی چاہیے تھی، وہ خود جو ہے وہ دھیرے دھیرے شرک کی طرف چلے گئے۔ ہندو مذہب میں تو جس چیز سے بھی وہ لوگ متاثر ہوتے ہیں، چاہے وہ کوئی جانور ہی کیوں نہ ہو یا حشرات الارض کیڑے مکوڑوں ہی میں سے کیوں نہ ہو، تو وہ اس کو خدائی کا درجہ دے دیتے ہیں۔ جس چیز کو طاقتور دیکھا یا جس چیز سے متاثر ہوئے، پہاڑ دیکھے طاقتور ہیں تو پہاڑوں کی عبادت کرنے لگ گئے، سورج چاند کی روشنی دیکھی تو ان کو خدا سمجھ لیا، بندر کا اچھلنا کودنا دیکھا تو اس کو ہنومان کہہ کر جو ہے وہ خدا سمجھ لیا، گائے کو دیکھا کہ دودھ دیتی ہے، اس سے نسل چلتی ہے، بظاہر ایک بے ضرر اور فائدہ مند جانور ہے تو اس کو گائے ماتا کا نام دے کر اس کی عبادت شروع کر دی۔ عجیب مذہب ہے، بس جس چیز سے متاثر ہوئے، کسی انسان سے متاثر ہوئے، کسی کی سخاوت سے، کسی کی بہادری سے، کسی کے اخلاق سے، اس کا مجسمہ بنا کر جو ہے وہ اس کی عبادت شروع کر دی۔ یہودیوں نے اپنے مذہبی رہنماؤں کی، جن کو ان کا ربی کہا جاتا ہے، ان کو خدائی اختیارات جو ہیں وہ تفویض کر دیے اور حلال و حرام کا اختیار انہیں دے دیا کہ جس چیز کو وہ حلال کہیں گے وہ حلال ہو جائے گی، جس چیز کو وہ حرام کہیں گے وہ حرام ہو جائے گی۔ عیسائیوں نے اپنے ہی نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو زندگی بھر توحید کی دعوت دیتے رہے، بلکہ ابھی 2 دن کے بچے ہی تھے کہ انہوں نے ماں کی گود میں کہہ دیا تھا انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، کہ میں تو اللہ کا بندہ ہوں اور آگے اللہ مجھے کتاب بھی عطا فرمائیں گے اور مجھے نبی بھی بنائیں گے، تو انہوں نے ماں کی گود میں ہی اللہ کے بندہ ہونے کا اقرار کیا تھا۔ ان کو بندے سے جو ہے عیسائیوں نے، ان کے پیروکاری کا دعویٰ کرنے والوں نے معبود بنا دیا۔ اسلام جس کا آغاز ہی توحید سے ہوا تھا اور جس اسلام کے مذہب کے لانے والے کی مخالفت سب سے پہلے توحیدی کی بنیاد پر کی گئی تھی
कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलल एलान पहाड़ी पर खड़े होकर अपने ख़ानदान के लोगों को और कुरैश के लोगों को कहा था कि क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहून, क्या लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो कामयाब हो जाओगे, तो इसी तौहीद की बुनियाद पर आपके रिश्तेदार, आपके ख़ानदान के लोग और आपके इलाके के लोग सब आपके मुखालिफ हो गए थे, वरना उससे पहले ये पूरे मक्के के लोग आप पर जान छिड़कते थे। लेकिन अकीदे तौहीद जब पेश किया तो न सिर्फ़ ये कि मक्का बल्कि घर के लोग तक मुखालिफ हो गए, और सबसे पहले जिसने कंकर उठाकर आपकी तरफ नफ़रत से फेंके थे वो आपका अपना चचा अबू लहब था। तो जिस नबी ने अकीदे तौहीद के लिए ख़ानदान की मुखालफत मोल ली, इलाके की मुखालफत मोल ली, तरह तरह की तकलीफ़ें बर्दाश्त की, जिसके सहाबा ने अकीदे तौहीद के लिए तकलीफ़ें बर्दाश्त की, और हत्ता के एक मरतबा मक्का छोड़कर ताइफ चले गए, वहाँ तकलीफ़ें बर्दाश्त की, फिर मक्का आए, फिर यहाँ से हिजरत करके मदीना तय्यबा तशरीफ़ ले गए, लेकिन कौम के लोग जो है वो फिर भी मुखालफत करते रहे। तो जिस नबी के सारी ज़िंदगी अकीदे तौहीद की वजह से क़ुरबानियों से भरी पड़ी है, और जिसकी सारी ज़िंदगी की जद्दोजहद जो है और कोशिश और मेहनत वो ला इलाहा इल्लल्लाह के गिर्द घूमती है, उसी नबी के उम्मती जो हैं वो शिर्क के अंदर मुब्तला हो गए, हत्ता कि उस नबी का कलमा पढ़ने वाले भी शिर्क की मुख्तलिफ सूरतों के अंदर मुब्तला हो गए, अपने ही जैसे ही इंसान जो दुनिया से जा चुके हैं, और इंसान भी कोई आम नहीं, वो इंसान जो ज़िंदगी भर अकीदे तौहीद पर कार बंद रहे और अकीदे तौहीद पर ही दुनिया से रुखसत हुए और ज़िंदगी भर लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, जब वो दुनिया से गए तो उनकी कब्रों को मकबरा बना दिया गया, उनकी कब्रों को मज़ार बना दिया गया, अब उन्हीं मज़ारों पर सजदे किए जा रहे हैं, उन्हीं बुज़ुर्गों जो ज़िंदगी भर अल्लाह से मांगते रहे अब उन बुज़ुर्गों से मांगा जा रहा है, उनसे दुआएं की जा रही हैं, जो इबादत अल्लाह की करनी थी वो उन बुज़ुर्गों की जा रही है, जो तज़ीम अल्लाह की करनी थी वो उन बुज़ुर्गों की तज़ीम की जा रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में अल्लाह से यह दुआ मांगी थी कि अल्लाह मेरी कब्र को सजदागाह मत बनने देना, कि मेरी कब्र पर लोग आकर सजदा करने लगें ऐसा मत होने देना, क्योंकि यहीं से शिर्क बनता है और बढ़ता है, फैलता है मुआशरे के अंदर। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इसकी जड़ ही काट दी, अल्लाह ने आपकी कब्र की हिफाजत फरमाई, कैसी अजीब हिफाजत कि आपकी कब्र तक कोई पहुँच ही नहीं सकता, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार पांच किस्म की दीवारें जो हैं वो रोज़े अक़दस तक मौजूद हैं, सदियां गुजर गई कब्र तक कोई जा ही नहीं सका, और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वहां का इंतज़ाम जिन लोगों के हाथ में दिया है वो इस हवाले से इतने मुस्तैद हैं कि अगर कोई जालियों को छूने भी लगता है तो वो इससे भी मना करते हैं कि ये लोग आगे की तरफ ना बढ़ जाए। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे दुआ मांगी और अल्लाह ने कैसे आपकी कब्र की हिफाज़त फरमाई। फरमाया वला तदउ मअल्लाहि इलाहन आखर, कि अल्लाह के साथ किसी दूसरे को माबूद बनाकर मत पुकारो। हाँ, असबाब के दर्जे में जैसे अल्लाह ने एक दूसरे से मदद लेने की इजाज़त दी है, असबाब के दायरे में रहकर आप एक दूसरे से मदद ले सकते हैं अपने कामों में, दूसरी चीज़ों में, मुश्किलात में, लेकिन असबाब के दायरे से हट कर जहाँ खुदाई निज़ाम वाज़ह तौर पर नज़र आता है उसमें आप जो है वो जहाँ खुदा को पुकारना है वहाँ अल्लाह के अलावा दूसरों को पुकारने लग जाएं, तो फरमाया इसकी इजाज़त नहीं है, क्योंकि अल्लाह के अलावा कोई माबूद ही नहीं, तो फिर किसी को क्यों पुकारोगे। माबूद तो वो होता है जो हमेशा से हो, हमेशा रहे, हय और क़य्यूम हो, हर तरह बाइख्तियार हो, हर चीज़ को पैदा कर सकता हो, हर चीज़ को फना कर सकता हो, और फरमाया ऐसी ज़ात कायनात में सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात है, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजह, हर चीज़ फना होने वाली है सिवाय अल्लाह की ज़ात के। तो जब अल्लाह की ज़ात हय क़य्यूम है, हमेशा से है, हमेशा रहेगी, हर चीज़ पर क़ादिर है, हर चीज़ को पैदा करती है और हर चीज़ को फना कर सकती है, तो फिर माबूद भी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात होगी, अल्लाह के अलावा नहीं। हाँ, अल्लाह के अलावा कोई चीज़ होती जो हय्यु क़य्यूम होती और जिसमें
खुदाई सिफात होती तो फिर बेशक उसको खुदा बना दिया जाता, लेकिन जब है ही नहीं तो फिर अल्लाह के अलावा किसी को कैसे खुदा बनाया जा सकता है। लहुल हुक्म, फरमाया याद रखो कायनात में फैसला करने का हकीकी इख्तियार अल्लाह को है, और दुनिया में जो कुछ तुम्हारे पास कुव्वतें हैं ताकतें हैं ये अल्लाह की अता करदा हैं, अल्लाह जब चाहें दे दे और जब चाहें इन कुव्वतों को तुमसे छीन ले। पारा नंबर 3 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या सी अजीब हकीकत बयान फरमाई, फरमाया कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा, कि आप कह दीजिए ऐ अल्लाह मालिकुल मुल्क सारी सल्तनत के बादशाह, तुतिल मुल्क मन तशा आप जिसको चाहें सल्तनत आता फरमाए, व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा और जिससे चाहें सल्तनत और बादशाहत को छीन लें, व तुइज़्ज़ु मन तशा जिसको चाहें इज़्ज़त बख्शें, व तुज़िल्लु मन तशा और जिसको चाहें रुसवा कर दें। इसके मज़ाहिर हम दुनिया के अंदर देखते रहते हैं कि एक बादशाह कुछ अरसे के बाद वो फ़कीर, एक के पास इज़्ज़त फिर बाद में ज़िल्लत, किसी के पास ज़िल्लत फिर इज़्ज़त, कोई फ़कीर फिर बादशाह। या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ताकतों के महवर को और उसके महल को तब्दील करते रहते हैं ये दिखाने के लिए कि कायनात में ताकत और कुव्वत सिर्फ हकीकत में अल्लाह के पास है, और बाकी जितनों के पास है वो सब अल्लाह की अता करदा है, आर्जी है और महदूद है, जब चाहें अल्लाह अता कर दें और जब चाहें जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे ताकत और कुव्वत को छीन लें। लहुल हुक्म, तो फ़ैसला करने का इख्तियार अल्लाह ही के पास है, व इलैही तुरजाउन और इस दुनिया के फना होने के बाद तुम सब ने अल्लाह के हुजूर पेश होना है, जहाँ ज़ाहरी ताकतें और कुव्वतें ख़त्म, जहाँ ज़ाहरी इख्तियारात भी ख़त्म, जहाँ ज़ाहरी शान व शौकत भी ख़त्म, बड़े से बड़ा बादशाह और आम से आम फ़कीर भी सब अल्लाह के हुजूर खड़े होंगे, ताकतवर भी कमज़ोर भी, जालिम भी मजलूम भी, अमीर भी गरीब भी, हाकिम भी महकूम भी, सब ने अल्लाह के हुजूर क़यामत के दिन पेश होना है। और कैसे पेश होना है, जैसे दुनिया के अंदर आए थे। दुनिया में कैसे आए थे, न तन पर कपड़ा था, न पाँव में जूता था, कुछ भी नहीं, न मालो दौलत था, हर चीज़ से खाली थे। इसी तरह जब क़यामत के दिन कब्रों से उठोगे तो ऐसे ही होगा जैसे कि माँ के पेट से निकले थे, न बदन पर कपड़ा होगा, न पाँव में जूता होगा, न कोई मालो दौलत, न कोई ओहदा साथ। जैसे दुनिया में आए थे कि फ़लाँ फ़लाँ का बेटा, फ़लाँ फ़लाँ का बेटा, बस क़यामत में भी ये होगा फ़लाँ फ़लाँ का बेटा, इससे ज़्यादा कोई तआरुफ नहीं होगा। फिर वहाँ आगे जो चीज़ काम आएगी वो दुनिया में किए हुए अच्छे आमाल होंगे, यही अच्छे आमाल लिबास बनेंगे, यही अच्छे आमाल जो है सर का ताज बनेंगे, यही अच्छे आमाल पाँव का जूता बनेंगे, यही अच्छे आमाल साया बनेंगे, यही अच्छे आमाल प्यास बुझाने के लिए पानी बनेंगे, यही अच्छे आमाल जो है फरिश्तों की शक्ल में साथी बनेंगे, यही अच्छे आमाल जो है वो इंसान को क़यामत की घबराहट से महफूज रखेंगे, और यही अच्छे आमाल खुशी का सामान बनेंगे। और अगर ये अच्छे आमाल दुनिया से लेकर नहीं गए बल्कि दुनिया में झूठ बोला, धोखा दिया, जुल्म किया, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात को पामाल किया, तो फिर यही चीज़ें आज़ाब की शक्ल में जिस्म को झंझोड़ेंगी और यही चीज़ें जहन्नम का ईंधन बनेंगी। इसलिए मौत से पहले हर इंसान के पास मौका है। अल्लाह ने राह भी सुझा दी, अक़ल भी दे दी, समझ बूझ भी दे दिए, माहौल भी दे दिया, सब कुछ अता किया कि अब अच्छाई को अपनाना तुम्हारी जिम्मेदारी है, अपना कर आओगे तो अपना फ़ायदा है, और अगर गुमराही में मुबतला होकर आओगे तो अपना नुकसान है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को सही अकायद अपनाने की, सही रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।